not only really for the coming year, like how we want to take the stars from ahead, and we want to have an idea from all of you, so that we can make an action plan. In last 2 days, we heard right from like Manipur to Kashmir to Karnataka, we got recommendations from all over the country, and there were like we got many examples, many ideas. तो अभी कैसे इसको आगे लेके जाना है, क्या करना चाहिए स्टार्स फोरम में, ऐसा ना होना चाहिए कि इस कॉन्फ्रेंस में मिले तो एकदम दूसरे कॉन्फ्रेंस में वापस आपको इन्विटेशन आए, ऐसा हम नहीं करते हैं, नहीं करना भी चाहिए. तो इसलिए आप देख रहे हैं कि काफी ये डिफरेंट कॉन्फ्रेंस हम चाहते हैं स्टार्स फोरम अलग फोरम हो. तो इसलिए आपको आमंत्रित करता हूँ कि आपके सुझाव, आपके सजेशन, एक्सपेक्टेशन आप जरा खुद के बताए. Okay, anybody can start now, please. Yes, please. Star Forum is a very good initiative to have regular collaboration with the people who are working in the like-minded people working in the rural development or in general. Overall development of the nation. I feel that if we can view the uneven development of the Indian nation, you see in southern state they are highly developed in the sense they are liberalism or NGO movement, or you can say people's participation is more as compared to in the heartland or you can say other part of the states. So you see, without focusing on one can say devolved state or whatever we may say, ask them, say them like Bihar, Madhya Pradesh, then UP, then Jharkhand, all the stuff, and even in Punjab and Haryana, there is a good growth. But overall, you will see that there are so intensities of overall social issues. They are still emerging like anything. These are the issues where we have to focus on. I request to start from that they should look this aspect of this state also, and some of the people should be enrolled, and so that this leverage can go to our national bank, number one. Number two, that we have very good experience, and we have very good models, which we say that yes, we have been working in the last 20 years, but that that should go to from one place to another. What can be that mechanism? Is it a technology leverage, or it is a something we can have some intra training course or intra exposure course, whatever. So that should be kept in mind. Number two, and number three, of course, the STAR forum will also look into the connectivity forum somewhere. And I think the workshop group. And it doesn't require any right for 4G or you name a mobile 4G or whatever. Anyhow, my aim is that my job is खाना खिलाएगा या कोई वो गिफ्ट देगा,
वो सारी आ गई उसमें उससे क्या हो रहा है कि जो बेटी के लिए जो मतलब माइंड सेट है वो चेंज आने में बहुत बड़ा योगदान बेटी का सर वो होगा। दूसरा जो सबसे बड़ा मतलब जो चल रहा है वो है जो स्वच्छ भारत अभियान है, इसमें जो है वो किसी ने अभी ऑफलाइन की बात की जो डीएनके से काफी देर अब हिमाचल में भी ऐसा है नहीं कि हिमाचल में नेक्स्ट जगह पहुंच चुका है उसमें भी जो जितने भी क्या बोलते हैं जैसे मंडी जो है वो पूरे देश का और करीब क्या बोलते पहाड़ी राज्यों में पहला जिला है पूरे देश का जहाँ पे ओपन डेफिकेशन फ्री है। ये कोई डीसी के द्वारा नहीं हुई, ये जो महिला मंडल है वहाँ पे और जो वहाँ पे ये जो जिनके पास ये मतलब वो एक्सेस है पीआरआई है पीआरडीए जो चलो एक एजेंसी है उसकी जो पीछे आई इसके थ्रू हो रहा है वो सारी की सारी जानकारी जो है वो ऑफलाइन आ रही है ऑनलाइन भी आ रही है और उसके अंदर कैंपेन जो हो रहे हैं कैंपेन को आप स्वच्छता दिवस है सफाई अभियान है नाखून काटने का काम है मॉर्निंग असेंबली में कुछ हो रहा है डेली जो है कुछ ना कुछ हो रहा है। मेरा कहने का मतलब ये था कि इस तरह से हमें भी जो ग्रुप है बड़ा तो है नहीं 100 करोड़ का तो 100 करोड़ जो है व्हाट्सएप ग्रुप में बढ़ा सकते हैं बढ़ सकता है 7 करोड़ का और वो आप उसमें शेयर करते हैं कोई वीडियो शेयर करता है कोई जो भी उसमें काम किया जैसे ये हमारी वर्कशॉप हुई ये शेयर होती है कि ऐसे ऐसी वर्कशॉप हुई ऐसे ऐसे उसमें बातचीत हुई और या किसी ने कोई और वर्कशॉप करना है तो तभी हम जो है मतलब एक और इंटरेक्टिव हो सकते हैं। धन्यवाद धन्यवाद बताइए हम सब सुन लेंगे मिस करेंगे हेलो good evening everyone once again greetings from WWF India I'm Jishu so from 2 days it was a wonderful experience and I literally thank the Stars Forum and God for inviting us in a such a platform where we can where I or my organization can import some really good interventions which are already been successful people are working around the country and around the country for more than a decade and some really wonderful experiences. As we are talking a lot about the internet and other things from last 2 days, so from my side, one suggestion is like that, as we have some really good leaders who have done some extraordinary work in the field of development, so can't we like gather in a portal where we can really share the models and reports from where we can learn and also can contribute something so that people also can like import something from our side also. And about the routine things which are happening with COD or Stars Forum. Like replicate, like if your particular organization is carrying out 10 different processes or 10 different steps, can I replicate few steps from what your organization is doing which has been successful? Secondly, can we look more at inducing holistic thought process in the participants and looking at ecosystem approach for any of the solutions. Then for example, if I'm looking at a solution on livelihood, the ecosystem for that solution is not just technology. It has different parts. Like I can say it has 5 parts. Tech innovation is 1 part, finance innovation, like in terms of margin money, interest subsidy, guarantee fund mechanisms, grants, that is 1 part. Another part is the HR capacity building that we call as skill development or awareness or trainings. Another part of it is the policy and the regulation part. And the last part is the social aspect. So if we can look at every solution through these 5 different lenses, we can kind of understand about sustainability much better. So I think like developing that holistic thought process is like very important. Thank you. Now, okay, Kusum. Okay, I'm Kusum from God. So my first suggestion was if we could have the conference twice a year. Considering the speakers have a lot to say and we have a lot to learn also. And with that, another suggestion was that the theme, since the theme is entrepreneurship and self-employment opportunities, so if we could get the self-employed success stories, the life people invited in also, you know, like the NGOs who have really
intervened and they have provided opportunities, and what they think that who has been really self-employed and has been sustainable also, if we could call those entrepreneurs also, you know, two or three, so they can share their success with the others. Yeah, I have two things basically. One is like our own experiences. The organization who are more in implementation kind of thing, and role of stars for those kind of organizations. Like I share one example, like in the National Livelihood Mission, where we are doing this women farmer project, which is Maila Kisanshi Shakti Kendra Yojana. Within across the country, diversity is huge, but best practices are so emerging. And as a kind of, you know, requirement from the government end is that it has to be online, you have to do it. You know, those kind of things are, so it is kind of more, we are forced to do that. But whether the need has to be there, like we fail most of the time, I fail with my team to leverage this part, because there are many organizations who are working, doing wonderful things, things are online, but we hardly have any time to, you know, connect to that. To how to simplify, and I mean, I'll say that how SaaS Forum will have that competitive advantage in there without losing the, or diluting the multiple, doing things multiply. But these kind of the, these are the areas where you can directly intervene and help organization and us, so that to reduce the time period, instead of like we are struggling on at that time, and then, you know, be specific and directly useful for those people. That's what I think. And another area is that many organizations just struggle as the process part. Somebody mentioned that it is very important to document, and sometimes it is just, and one Jogindar just said, I think Vivek mentioned that, what I being an NGO has done, so I think that I shouldn't share it with many more people. So how to make that easy for people to be like, as we, I was greatly inspired by one of our friends, this trade, skill trade. So those kind of intervention, and how to make it comfortable for all people who are, you know, to bring them to a one forum and then make more comfortable to, you know, come forward in this way. I think that's a, those are the things which I think. मेरे फ्रेंड और वन ऑफ द ट्रस्टी इसमें स्टार फॉरवर्ड के विश्व विवेक सिन्हा है, वो यहाँ नहीं आ पाए, लेकिन वो दो प्रोजेक्ट का हिस्सा रहे हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ. एक जो सक्सेस स्टोरीज है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की, और दूसरा जो वे अहेड है, जो रूल रेगुलेशन और पॉलिसीज हैं या जो स्कीम्स है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, उनको कैसे हम इस्तेमाल कर सकते. तो दैट प्रोजेक्ट जो है वो एक तो बिग बिजनेस आइडियाज के नाम से जी टी वी पर लगातार आ रहा है, लास्ट 52 एपिसोड उस पर आ चुके हैं. वो कॉन्सेप्टलाइज किया था विश्व विवेक सिन्हा ने काफ़ी समय पहले. और दूसरा इसी तरह का एक प्रोग्राम है जो हमारे स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स को, एमएसएमई को या जो एनजीओस हैं उनको लेके है, वो बिजनेस इनसाइडर, वो दूरदर्शन पे आता है पर एवरी फ्राइडे सुबह 9 बजे. और बिग बिजनेस आइडिया जिसमें गवर्नमेंट की सारी पॉलिसीज को, मतलब मेक इन इंडिया से लेके और जितना स्टैंड अप इंडिया और जितनी भी तरह की पॉलिसीज हैं एनजीओज को, डिफरेंट मिनिस्ट्रीज की, और 17 मिनिस्ट्रीज की पॉलिसीज हैं उन पर एक टॉक शो है. बहुत प्रोग्राम आर टॉक शोज. ये आता है संडे को 8:20 पर जी टी वी पर. थैंक यू. बहुत तो जल्दी नहीं आता, और जो हमारे देश की प्रॉब्लम है, हमारी नई जनरेशन जैसे कभी कहा गया कि खेती नहीं करना चाहते, टू बी ऑनेस्ट आज कोई नया एनजीओ बनाना नहीं चाहता. जिस तरह का माहौल है, जिस तरह की उनके पीछे बदनामियां हैं, कोई ब्राइट लड़का इस देश में आज एनजीओ चलाएगा तो उसको पीछे भी यही लग जाएगा, सेट क्लास में अच्छी नौकरी नहीं पाया तो तुमने एनजीओ किया, दिस इज द वर्स्ट थिंग. और एनजीओ को इसी तरह देखा जाता है, चूंकि यंग जनरेशन के लिए कोई फेलोशिप चाहे, और उनको इस बात के लिए प्रमोट करना, क्योंकि मैं आज अपना 20 साल पुराना का रिकॉर्ड देखूं, जब मैंने रिसर्च एज ए साइंटिस्ट छोड़ दिया, जब मैंने प्रोफेसर की जॉब छोड़ के आया था,
तो बहुत बुरा लगता है जब आप कुछ करना चाहो और जिसके लिए करना चाहो वही कहे तुम्हें नौकरी नहीं मिली क्या, राजस्थान तो पहला बात पूछते थे कितना पढ़ा है, मैंने कहा 18 क्लास पढ़ा है, तो बोलता था तू पढ़ते ही रह गया कौन सी स्थिति में कुछ करेगा, पढ़ता है तो मैं आज उस समय को और वो चुके बड़ी हमारे से ज्यादा चुनौती आज के यंग के पास है, क्योंकि अब तो एजुकेशन भी सस्ता नहीं रहा, हमें तो सरकार ने पैसा दे के पढ़ाया। तो मैं चाहूंगा कि स्टार फॉरम इस पे सोचे, क्योंकि नाम भी बहुत प्यारा है स्टार्स एंड ऑफ कोर्स देयर आर स्टार्स, शायद बहुत सारे हम लोग बुझ जाए तब तक ये चिराग, जब तक कि दूसरे चिराग भी जलने चाहिए, अगर उस तरह की चिराग जलाने की बात होती वे ऑल कैन कंट्रीब्यूट इवन एंड लेट द लाइट बी देयर। Yeah, so I don't know much about this forum, and first time, and I think Padan is also not a member of this forum. Actually, it was a little difficult for me to say anything. Even I think this is what I should suggest, but something holds me back. I believe primarily that STAR, if you see the group of NGOs, if you look at group principle, a group member will reflect more. I mean, you can take suggestions, but it depends upon suggestions. But I just, it is 7 years now, journey has already happened. I do believe there are significant experience, sufficient information to reflect seriously and to see what has worked better, what has not worked. And probably, I think if the really group moves, then this will be. I don't know what the systems are available. If you only once meeting once in a year in forum, it's not at all done. Maybe you can think about some other ways like WhatsApp group, maybe some kind of a video, Skype calls, I don't know. But we need to frequently meet and reflect about the experiences and learn from that experience. That's called learning cycle. I mean, taking pictures often from someone doesn't help more. So that I'm a little critic, but sorry, but I think it's okay. Just two quick suggestions. I think one straight from this question on how dynamic are NGOs' websites. I think that's applicable to Star Forum as well in terms of the website. I guess it's too static, but if there are ways in which we can try and ensure that a lot of content is available, maybe a discussion forum where people can post queries and other members can respond, make it a little more interactive, I think will add a lot of value, and that's something that will be useful. Second is, I thought you've been recording these videos, and I know Star Forum has a YouTube channel which has 7 subscribers, including me. If there is some way that all of this can be made available on the YouTube channel, I think that will be even more beneficial for a lot of people who probably are not here, and in future can actually look at learning a lot more and making it something as good as a TED forum or something of that sort. Thank you. So, just a short suggestion building on Ganesh's point. NGOs do need some new resources. Maybe if I want to do something new, I'll need the resource person. But for that, if something can be done here, if I post a query that I need a resource person on this thing, and forum can come back to me. So that sort of thing can be built up. Thank you, Star Forum, for organizing such a conference, because bringing all the various and then learning the various interventions engaged by various NGO. This is a great opportunity for exposing different kind of practices. I'm also first to participate this conference. What I would like to give feedback is that if possible, Start Forum can compile all the presentation in advance and then compile and then bring up in a booklet form, that will be very good, so that we can go back and then those can be used as a reference. Second thing, if Star Forum can do some good case studies, in-depth case studies related to the team, so that will also be a great thing to learn in-depth related to the teams.
So that's two feedbacks I'd like to give, and I wish Star Forums that we grow more and more. Thank you. स्टार फॉर्म के पास में जो भी नया एनजीओ आता है पहले उनका फीडबैक लिए और आइडेंटिटी करें कि वो एनजीओ सही है काम कर रहा है या नहीं कर रहा है एक तो ये है दूसरा ये है कि जो काम कर रहा है वो तो उसको कैसे हम प्रमोट कर सकते हैं उसको क्या क्या डिफिकल्टी आ रही है आप लोगों को सबके अनुभव छोटे एनजीओ के काम आ सके ताकि उसको समय कम लगते हुए वो उस एरिया में जो कार्य कर रहा है उसके अलावा उसके साथ में और क्या कार्य जोड़ा जा सकता है उसके बारे में थोड़ा उसको गाइड किया जाए ताकि वो ज्यादा बेनिफिट भी हो फिर भी सजेशन आ रहा है इसका मतलब आई कैन अप्रिशिएट एंड थैंक्स बेसिकली फॉर योर इन्वॉल्वमेंट इतने देर तक सुबह से लेके यानी कुछ लोग तो सुबह 6 बजे से साथ में है सुबह हवन जो हुआ उसमें जब मैं देख रहा हूँ उसकी वजह से हुआ है वो जो सुबह जो बैटरी चार्ज हो गई तो फिर अभी तक नहीं डाउन हुई है अच्छे सजेशन आए और सबका हम जरूर उसका विचार करेंगे एज अ एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर आल्सो क्योंकि काफी काम है सजेशन के पीछे तो मैं इमीडिएटली कुछ कमिट नहीं करूंगा जो कमिट कर सकते हैं तो इमीडिएटली बोल देता हूं कि हमें जो हमारे सामने भी है जैसे एक वेबसाइट का ये आया क्या कहते हैं ना वेबसाइट का सुझाव आया तो हमें भी वो जरूरत महसूस हो रही है चैतन्य जी और पोतनिस सर इन दोनों उसके ऊपर सोच रहे हैं काफी पैसा हमारा वेबसाइट होगा तो अभी ज्यादा नहीं बताऊंगा उसके बारे में डिटेल सुझाव है तो हमने कहा था कि आप जिनके पास एक्सपर्टीज है आईटी की वेबसाइट की और एक्सपर्टीज की तो डिमांड है तो आप जरूर हमारे चैतन्य जी की ईमेल पे आप अपने सुझाव जो भी चाहिए ना अगर लिख के भेजें क्योंकि अगले 3-4 महीने में हम उसके ऊपर काम करने वाले हैं तो आपके सुझाव भी उस वेबसाइट करते करते इंक्लूड कर पाएंगे और उसकी जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है हम जो उसके लिए जो हमारी कमेटी है उसके काम करने वाली स्टैंडिंग कमेटी जो है जो वेबसाइट पे काम करती है तो उसके आप सदस्य बन सकते हैं उसके लिए आपको खुद को आप उसको क्या कहेंगे सुझाव दें कि आप शामिल हो जाए उसके लिए आपको आमंत्रित करता हूँ जो भी आईटी एक्सपर्ट जो भी है यहाँ तो प्लीज शेखर पोतनिस सर और चैतन्य जी की वेबसाइट पे हम सीरियस काम करने वाले हैं तो ये पहली बात थी तो कुछ जल्दी आपको देखने को मिलेगा सेकेंड थिंग जो भी प्रेजेंटेशन हुए हैं हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द शायद इस महीने के अंदर इस दिसंबर एंड तक हम आपको वो वेबसाइट पे लोड करके आपको उसकी ईमेल से आपको सूचित करेंगे कि ये प्रेजेंटेशन अवेलेबल है सो दैट यू कैन एक्सेस अगर कुछ आपको पॉइंट्स चाहिए थे मुझे पता है कि बहुत लोग लिख रहे थे कभी कभी मुझसे भी छूट गया क्योंकि मैं भी इतना सीख रहा था कुछ कभी कभी निकल जाता था साइड चेंज हो जाती थी तो वो आपको देखने को मिलेंगे हम आपको कोशिश करेंगे कि जल्द से आपको फीडबैक मिल जाए इम्पोर्टेंट बात की योगेंद्र साहब ने कि ये नेटवर्क बढ़ना चाहिए स्पेशली हिली एरिया से नॉर्दर्न एरिया से नॉर्थ ईस्ट से हमें भी ऐसा ही लगता है कि ये जो क्या कहेंगे ना कोलैबोरेशन है वो ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही जगह के काफी ओनली महाराष्ट्र से हो कर्नाटका से हो और जगह से हो हम भी चाहते हैं कि मेंबर्स हो जाए तो एक सुझाव शमा जी ने दिया था पहले दिन कि यहाँ जो भी एक ऑर्गेनाइजेशन आई हुई है वो हमें कम से कम 10 लोगों के नाम सुझाएं आपके एरिया में कि वो जो 10 लोग रहेंगे 10 एनजीओस और उनके कॉन्टेक्ट कृपा करके हमें बताइए तो हम उनको बताएंगे कि हम स्टार फॉरम क्या कर रहे हैं उनको मेल भेजेंगे आपका रेफरेंस भी दे देंगे किसी ने कहा कि स्टार फॉरम ड्यू डिलिजेंस करेगा कि कौन सी एनजीओ क्या कर रही है वगैरह वगैरह हम आपके ऊपर भरोसा करते हैं हमें डिविलियंस करना चाहते हैं आप ही हो जो देखने वाले हो आप बताओ अगर मुझे कहते हैं जोगिंदर जी की मंडी के हिमाचल में ये 5 ऑर्गेनाइजेशन बढ़िया काम कर रहे हैं मैं इनको जानता हूँ ये हमारा कोलैबोरेटिव नेटवर्क है ये कोई स्टार फॉरम कोई बड़ा हुआ है हम बैठे हुए हैं कुछ कर रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है तो हमारा नेटवर्क है आप बताइए कि कौन लोग जो आप ही जानते हैं आप फील्ड में हैं मुझे पता है कि चित्रकूट से लेके कर्नाटका से लेके हम नॉर्थ ईस्ट तक कितने लोग हैं तो मैं बताऊंगा कम से कम 10 एनजीओज जो आपको लगती है फील्ड में काम कर रही है जिनको कोई भी सहायता टेक्निकल एक्सपर्टीज हो कोई भी सपोर्ट लगने की जरूरत है कृपा करके आप संपर्क बढ़ाइए तो हमारा नेटवर्क बढ़ जाएगा ग्रीन पेपर में लिखते हैं
आज के ग्रीन पेपर में आप लिख दीजिए कौन से एनजीओस के साथ हम संपर्क करना चाहिए, आपको उनका थोड़ा सा नाम अच्छी तरह लिखेंगे तो हमको थोड़ा आईडी की जरूरत है, अगर है तो ठीक है नहीं तो पता कर लेंगे। वेबसाइट पे उनका जो भी याद आ जाएगा ना, नहीं तो आपको फोन करेंगे कि जोगिंदर जी वो फोन आपने नाम लिखा था कहाँ रखा है बताएं, तो फिर कम से कम फिर नेटवर्क नहीं तो बढ़ेगा नहीं, तो जो भी अभी यहाँ दिमाग में है इस हॉल में बैठे हुए जो सोच रहे हैं इसके बारे में तो कृपा करके वो कर दीजिए। और बाकी काफी सजेशन है, कुशल जी ने कहा कि सक्सेस स्टोरीज प्रेजेंट की जाए, इनफैक्ट वेंकटेश जी है कामत सर है फेलियर से बहुत ज्यादा सीखते हैं तो उसके ऊपर सोचेंगे कैसे करेंगे। मैं भी मैं हमेशा प्रीफर करता हूँ कि मुझे अगर कोई यहाँ आके प्रेजेंटेशन करे, हम अपना ये इनफॉर्मल नेटवर्क है, हमने खुलेआम कह देना चाहिए, कोई मार्क्स नहीं इसको, कोई मैंने कहा बोले इस टेक में कुछ नहीं है हमारा, तो अगर कोई आके कहता कह रहे हमारा ये वर्क नहीं हुआ, कोई है यहाँ इसमें जो बताएगा कि मैं कैसे करूँ, मुझे लगता है एक दो लोगों ने कहा कि हमारा चल नहीं रहा है, मेरे ख्याल से न्याय बोलने वालों ने कहा कि हमारे बच्चे वो अभी आ नहीं रहे मेरे पोस्ट में, तो हम के साथ खाने के लिए एक लंबी चर्चा हुई हमारी कि क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो मुझे लगता है आप समझ लीजिए कि हम एक दूसरे को मदद करना चाहते हैं, तो कृपा करके कैसे भी आपको कोई भी जैसे मान लो कि कोई कहेगा कि मुझे हमें ट्रेनिंग प्रोग्राम ले रहे हैं कि कोई बताया क्या ट्रेनिंग प्रोग्राम लेगा इस तरह का, तो आप बताइए हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको उससे जोड़ दिया जाए, किसी स्कीम के बारे में हो कोई इंफॉर्मेशन। फॉर्चुनेटली हमारे सब मेंबर्स जो हैं अपने अपने क्षेत्र में जो भी कमेटी मेंबर है स्टैंडिंग मेंबर्स हैं जिन्होंने वॉलंटियर किया हुआ है, कुछ दिल्ली में है कोई पुणे में है कोई बॉम्बे में है, तो कोशिश करेंगे कि आपको जितनी हो सके उतनी सहायता कोशिश करेंगे, इनफॉर्मली रहेगी, वन टू वन बेसिस पे रहेगी, ये कोई फॉर्मल ये नहीं है, बट वन टू वन बेसिस पे जरूर हम आपको सहायता करेंगे। और भी काफी सजेशन है, बहुत सा लिखा हुआ है, मैं थोड़ा बात नहीं करूंगा। प्रधान ने कहा आप एडमिट बन गई सर, आपने फॉर्म भर दिया है तो आप एडमिट हो। देखिए ये कोई एफिलिएशन का मतलब ऐसा होता है ना कि वही मैं हाथ बढ़ा रहा हूँ आप हाथ बढ़ा दीजिए, तो हम प्रधान से काफी उम्मीद कर रहे हैं, आपकी काफी एक्सपर्टीज है, हमारे बहुत छोटे संगठन है, आप जब जाएंगे आपके मैनेजमेंट को बताइए कि बहुत लोग आपसे मदद चाहते हैं, तो कृपा करके आप एफिलिएट हैं ऐसा आप बता दीजिए हमें तो अच्छा रहेगा उस पर, तो आप एफिलिएट हैं मेरे लिए। तो बाकी केस स्टडीज प्रेजेंटेशन नए रिसोर्सेज लाना तो ये सब सोच रहे हैं, इसके ऊपर विस्तार में बात करेंगे। कामा जी कुछ करना? Now, there was a question that came up about sharing processes, etc. And I made this offer on the first day. I repeat it again. Anybody who wants to get capacity building and entrepreneurship development, I Create India is there always. So, I Create से आप entrepreneurship training program के लिए सहायता ले सकते हैं। उसी तरह मेरी खुद की ऑर्गेनाइजेशन जो विज्ञान आश्रम को मैं रिप्रेजेंट करता हूँ इसके लिए तो विज्ञान आश्रम से भी हमारी जो भी टेक्नोलॉजी है जो भी हमारे पास एक्सपर्टीज है तो हम पूरे आपको मदद करने के लिए स्टार फोरम मेंबर्स के लिए काफी हमेशा आप निमंत्रित है, आप उसका यूज कर सकते हैं तो हम अवेलेबल है उसके लिए। As a takeaway, I would like just one or two things which you people should bear in mind when you are doing work in your areas. एक चीज है कि there has to be a buy-in, we all realize that. So let it not be a case of we have a solution, now let's go around looking for a problem and try to fix it there. We need to find the solution and evolve the solution at that case. Because you might find that the solution works in one particular place, 10 kilometers away it may not work because the conditions are different. So we need to bear that in mind. The second thing which I think many of you might not have attended our earlier annual conferences when Nilima Mishra had pointed out, she had done a very good thing. When she is giving some incentive, to incentivize
social reform, for instance, she has put a condition that if you want to be a beneficiary, then you need to have, it's a ladies group, so the lady has to come with her hemoglobin count before she comes for the meeting. And she will be eligible and attendance marked if her hemoglobin count is within the range. With the result, normally in rural areas, very often you find that the lady is the last one who eats whatever is left over for the family. Because of this, they have begun to find that she is going to be fed first, because otherwise the family doesn't get the benefit. So these are the kind of interventions which I think you people can keep in mind, which will automatically improve the social index for that in whichever area you operate. Just one sentence. In the first day, the first presentation, when I was introducing STARS, I said we are all in it together. We are all of it together. And for STARS to succeed, we really need your help. We need your engagement, we need your encouragement, and we need your support. And we will be together and we will end up for mutual support and mutual advance. It essentially to help the people we really want to help. Yeah, so concluding remarks of the chairman is the last one. Right? Yes. Right. So I will not take more than a few minutes. So first of all, I'd like to thank you very much for this 2 days live view discussion. Bahut maja aaya, bahut seekhne ko mila. Meri notebook khatam ho gayi. Notes lete rahe. Bahut logon se mila, bahut unse seekha bhi. Aasha hai ki aap logon ko bhi usi tarah ka anubhav aaya hoga. तो ये पहली बात थी. दूसरी बात जो मैं अभी कह रहा था कि स्टार्स फोरम को आपकी सहायता की जरूरत है. सो वी हैव डिफरेंट कमिटीज. फर्स्ट ऑफ ऑल लाइक लेट्स से कि वेबसाइट कमिटी, जो मैंने कहा कि चैतन्य जी देखते हैं, शेखर पोटनिस उसके काम करते हैं. वी गॉट मेंबरशिप कमिटी. तो मेंबरशिप के अगर जो जैसे आपने कहा कि लोगों को नाम भेजना है, तो अभी तो आप मुझे बता दीजिए, अगर बाद में कभी याद आ जाए, कभी लगे कि नहीं यार यहाँ स्टार्ट फोरम की कुछ मदद हो सकती है क्या, पूछ लें, तो आप क्षमा दीदी को कह सकते हैं, मुझे कह सकते हैं कि आप में हम दोनों को लिख सकते हैं कि इस तरह की संस्था है, हम इसको स्टार्ट फोरम से मदद चाहिए, या जैसे आई क्रिएट से जोड़ देना है उनको कि तो हम आपकी जरूर मदद करेंगे, या किसी टेक्नोलॉजी के बारे में पूछना है. यहाँ बहुत से लोग आए हुए हैं, तो आपको लगे कि नहीं ये मॉडल हमें अच्छा लगा हुआ था, लेकिन अभी पता नहीं कि वो कौन व्यक्ति है जिससे हम संपर्क कर पाए, तो बेहिजक आप लिखे संपर्क करें, तो उससे काम करेगा. सिमिलरली वी हैव अ कमिटी ऑन एडवोकेसी, तो उसके ऊपर भी हम काम करते हैं. ये जो कंटेंट डेवलपमेंट के ऊपर हमारा एक छोटा ग्रुप है, तो आपके इंटरेस्ट के अनुसार आप कृपा करके चैतन्य जी को लिखिए, तो आपको रिलेवेंट ग्रुप में कनेक्ट करेंगे और फिर हम ज्यादा काम तेजी से आगे बढ़ पाएंगे. तो ऐसा ना हो जाए कि हम कॉर्ड में मिले, फिर दूसरे साल दूसरे कॉन्फ्रेंस में मिलेंगे और फिर याद आ जाए. इस साल का ये सम्मेलन जो था काफी महत्वपूर्ण, क्या कहेंगे, स्पेशल था. कॉर्ड ने स्टार्स फोरम की कॉन्फ्रेंस का जो बात होता है उतना बढ़ा दिया है अभी, तो अगले साल जो कॉन्फ्रेंस करेंगे और जो भी होस्ट करेंगे, तो उनके लिए बड़ा चैलेंज होगा. दिल्ली तो वो तो दिल्ली लेके जा रहे थे कि हाथ उठ गया. दिल्ली वाले कुछ भी कर सकते हैं, आपको पता है. वही तो डर है, वही तो डर है. तो हाँ, तो इसलिए जो जो उन्होंने मेहनत ली, इसलिए मैं क्षमा दीदी का, कॉर्ड टीम का बहुत आभारी हूँ कि आपने जो भी जिस तरह से कष्ट किए पूरे 3-4 महीने से, मैं देख रहा हूँ जिस तरह से काम हो रहा था. लास्ट ईयर इट वॉज इन पुणे एंड आई नो वॉट इज गोज इन टू दिस एफर्ट्स. मैं कहता हूँ कम से कम 4 महीने, राइट. मुझे पता है कि इनमें से कुछ लोग कहाँ गए, नरेंद्र जी वगैरह जो कुछ हैं, बहुत मुझे पता है कुछ दिन सोए नहीं होंगे. बहुत तो बहुत मेहनत जाती है इस तरह से इवेंट ऑर्गेनाइज करने में, और उसका रिजल्ट होता है कि जो कोलैबोरेशन बाद में देखने को मिलता है, जैसे मोहन कर सर जो कह रहे थे कि मैं आया था और कल मैं किसी किसान को मिलूंगा, और मुझे याद है कि पिछले स्टार्स फोरम मीटिंग में मोहनकर सर और क्षमा दीदी की मुलाकात हुई थी, तो अच्छा लगता है कि जो एफर्ट्स किए वो बढ़िया हो गए. तो कॉर्ड टीम को जब भी अच्छा लगेगा कि उनके एफर्ट्स बढ़िया हुए, जब अगले साल हमारा इंटरेक्शन हो जाएगा और अगले साल हम जब मिलेंगे, तब हम क्षमा दीदी को बता सकेंगे नहीं नहीं आप यहाँ मिले थे सिद्धपुर में, तो उसका देखो हमें वो दोनों मिले थे, हमारा दोनों का ऐसा ऐसा हुआ, शादी हो गई.
शादी तो इसलिए थैंक यू क्षमा जी फॉर ऑल दिस एफर्ट्स एंड दिस वंडरफुल कॉन्फ्रेंस अगेन थैंक्स टू द स्पॉन्सर फाउंडेशन एंड अदर्स बेसिकली कि ये हमें सपोर्ट करने के लिए अदरवाइज ये मुश्किल था इतना बड़ा ऑर्गेनाइज करना तो मैं इसका आभारी व्यक्त करता हूँ और आखिर में आप सब लोग देश भर से आए हुए हैं यहाँ दो दिन समय निकाल के हुए एंड यू आर एक्सचेंजिंग इट एंड यू आर ओपन बेसिकली टू शेयर यूर एक्सपीरियंसेस आपने भाग लिया आपने तैयारी दिखाई कि हम आपको आपका जो नॉलेज है आपने शेयर किया इसलिए मैं आपका भी धन्यवाद व्यक्त करता हूँ और इसी के साथ ही मेरा मैं रिमार्क्स खत्म कर रहा हूँ धन्यवाद मैं आप सबको और टास्क फोरम को थैंक्स करती हूँ क्योंकि ये हमारे लिए बहुत बड़ा अवसर था कि आप सब आए इस पवित्र स्थान पे तो सो जो आपने यहाँ जो एनर्जी दी है हम सबको वो बहुत पॉजिटिव रही वाइब्रेशन बहुत आप सबकी हमको बहुत पॉजिटिव मिले तो हम सब की तरफ से हम गॉड की तरफ से मैं आप सबको बहुत बड़ा धन्यवाद बोलना चाहती हूँ कि आप लोग इतने दूर दूर से आए इतने मेहनत करके आए यहाँ आना कोई आसान काम नहीं है तो ठंडी भी बहुत लगी है ना पर एक जो मुझे यहाँ दिखा आप सबके बीच में कि जो देने का स्पिरिट सब देना चाहते हैं और क्योंकि देने वाला ही सबसे बड़ा बेनिफिशरी है सबको सबसे ज्यादा सुख तो उसी को मिलता है तो ये देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है और मैं सोच रही हूँ कि स्टार्स फोरम से जितने हमको यहाँ लोगों को मिलके समझ बनी है हम सबके बीच भी जो समझ बनी है हर साल ये बढ़ रही है और इसलिए मैं बार बार आप सबसे ये निवेदन करती हूँ कि आप अपने जो एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है लोगों के उसमें ये जो पॉजिटिव एनर्जी आप स्वयं हमको दे के गए हैं वो उनको दे और हमारे स्टार्स वर्ल्ड के साथ हमारे साथ फिर से कनेक्ट हुए और गॉड में आने के लिए मैं क्या बोलूँ आपको मैं तो इतनी खुश हूँ कि इतने अच्छे अच्छे लोग एक साथ यहाँ एक रूफ के नीचे मिल रहे हैं और क्या मैं चाहूँ धन्यवाद best team I ever seen and I think all of us should give standing ovation to yeah. you. I have been interacting with Kshama Didi and then a handful of people, Rakesh Ji, Arvind Ji, Balbir Ji and so on. Never did I realize how much work was going on here and how many people were putting in their time and effort in making this such a wonderful conference. I think they have made it sure that not one of us, they in fact, they won't even let me move one chair from here to there. You know, they made sure that each one of us was treated as a guest in their own homes. And I think we truly, truly thank you from the bottom of our heart. कि आपने हम लोगों को इतना अच्छी तरह से देख लिया किचन स्टाफ जो खाना खिला रहे हैं मेन तो खाने का जो मासिया नहीं आई जल्दी जल्दी आओ यार तुम्हारे लिए वेट कर रहे सारे अरे आइए सारे आ गया Master hai. Bamboo. This is so bamboo. Beautiful. Yes. Is it bamboo? Huh?
No, it's clay. Clay. But then the ingredient is very good. We use for cooking. So this ingredient is only found in our place. Huh? Wow. Thank you so much. Yeah. I also would like to give the founding member. You can use it as beard mark. थैंक यू सो मच. आई थिंक आप सब लोगों ने हमको हमारा इतना अच्छा ख्याल करके अच्छा इतना अच्छा खाना भी रिकॉर्डिंग फैंटास्टिक फैंटास्टिक जाइए प्लीज. तो पूरा ऑडियो वीडियो टीम है. हां कॉन्फ्रेंस में माइक हेलो हेलो माइक. आपने हेलो हेलो माइक टेस्ट किया. आपने हजार बार सुना होगा शायद. यहाँ एक ही बार एक बार भी किसी ने सुना नहीं. सो आई थिंक इट इज फिनोमिनल फॉर द एंटायर टीम टू हैव मैनेज्ड ऑल दिस. थैंक यू. थैंक यू.